Hello friends, everyone, welcome to my channel, YouTube channel Kamini Kids Art। आज मैं एक बहुत ही सुंदर ब्यूटीफुल गुड मॉर्निंग ड्राइंग बनाने जा रही हूँ। इसमें मैंने वाटर कलर का प्रयोग किया है। कुछ ड्राइंग मैंने जल्दी में पहले से बना के रखी हुई है। ये एक फूलों का गुच्छा है, डालियाँ है इसमें। गुड मॉर्निंग। बहुत इजी ड्राइंग है। एक ब्रश और थोड़े से वाटर कलर का प्रयोग किया है।
मैं अपनी ड्राइंग फिनिश करने जा रही हूँ। आपको ये पसंद आएगी। प्लीज़ मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बनाएं। मेरे से भी अधिक सुंदर आप बना सकते हैं। मैं तो अपना वीडियो जल्दी जल्दी फिनिश करने वाली हूँ। धन्यवाद।